सो हेलो गाइज, मेरा नाम है ताई। सुबह की हमने शुरुआत की है सबसे पहले स्वीट मार्ट से। फिर हम चले गए मालानी बाग। ये जो आप देख रहे हैं मुर्गियों पर धुपकाले में ऐसा पानी मारना पड़ता है। फिर हमारी गाड़ी आई थी, हमने गाड़ी में से माल खाली किया। सबसे पहले मुर्गे, ये बाहुबली, ये है मालानी बाग। देख सकते हैं आप कितने गाड़ियाँ रहते हैं यहाँ। ये पेरेंट की गाड़ी है और ये अपने दुकान का माल। ये है मालानी बाग का बहुत ही बड़ा कुआं जिसमें मच्छियाँ हैं।